अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ई टेक हाउ। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें ताकि आप तक हर आने वाली नई वीडियो की अपडेट पहुंच सके। अपनी वीडियो को आगे कंटिन्यू करते हैं। तो आज की हमारी वीडियो है कि कैसे आप अपनी वीडियोस पर, अपनी यूट्यूब की वीडियोस पर यूट्यूब का सब्सक्राइब बटन आवाज़ के साथ, साउंड के साथ कैसे लगा सकते हैं। तो चले आए पहले एक सैम्पल वीडियो देखते हैं और फिर इस तरह की एक वीडियो हम खुद बनाते हैं। ये मैं सैम्पल वीडियो ओपन करता हूँ। जैसा कि आपने अभी सैम्पल वीडियो में YouTube का सब्सक्राइब बटन साउंड के साथ देखा, इस तरह का YouTube सब्सक्राइब बटन आप अपनी वीडियो पर कैसे लगा सकते हैं। आइए देखते हैं कि कैसे ये बनता है। तो हमें सबसे पहले एक ग्रीन स्क्रीन का सब्सक्राइब बटन चाहिए। तो ये मेरे पास एक ग्रीन स्क्रीन सब्सक्राइब बटन की वीडियो मौजूद है। ये वीडियो आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है। अब हम ओपन करते हैं एडोब प्रीमियर। ये मेरे पास एडोब प्रीमियर ओपन हो गया है। और आपने यहाँ पर एक्सपर्ट पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपने अपनी 2 वीडियोस ऐड करनी है। एक हमारी वीडियो है ट्यूटोरियल वीडियो। इस वीडियो में हम सब्सक्राइब बटन ऐड करेंगे। एक मैं ये वीडियो ऐड कर देता हूँ। दूसरी ये ग्रीन स्क्रीन सब्सक्राइब बटन वाली वीडियो भी ऐड कर देते हैं। ये दोनों वीडियोस ऐड हो चुकी हैं। अब इसमें आप देख सकते हैं कि आप इसकी ग्रीन स्क्रीन को रिमूव करते हैं। तो ग्रीन स्क्रीन को रिमूव करने के लिए आपने राइट साइड पर एक्स वाला जो ये लोगो नज़र आ रहा है इस पर क्लिक करना है आपने, और ये शो ऑल पे क्लिक करना है आपने, और ये की इंक पे क्लिक करना है आपने। इस पर क्लिक करने के बाद लास्ट पर आपको अल्ट्रा की शो हो रहा है, इसको आपने उठाकर मतलब ड्रैग करके इस ग्रीन स्क्रीन के ऊपर आपने ड्रॉप कर देना है। जैसे ही मैंने ड्रॉप किया तो ये मेरे पास अल्ट्रा की के कुछ ऑप्शन शो हो जाएंगे। इसमें ये आपके पास की कलर शो हो रहा है। की कलर के इसको आपने सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपने इसको सिलेक्ट कर देना है। तो जैसे ही मैंने सेलेक्ट किया मेरा ग्रीन स्क्रीन जो थी वो रिमूव हो गई। बैकग्राउंड जो दूसरी वीडियो थी वो आ गई। हाइड कर देता हूँ अब, और इस पर क्लिक करता हूँ मैं, और इसको मैं रीसाइज कर देता हूँ। अपनी वीडियो की किसी भी जगह पे आप इसको लगा सकते हैं। सपोज मैं इसको यहाँ पर लगाना चाहता हूँ, तो मैं इसको प्ले करके देखता हूँ। ये आप देख सकते हैं कि सब्सक्राइब बटन मेरा ऐड हो चुका है। अब इसको मैंने वीडियो की फॉर्म में लेकर आना है, तो मैं यहाँ पर एक्सपोर्ट एंड शेयर पर क्लिक करता हूँ। तो ये जितना भी आपने इसको साइज़ देना हो ये उतना एक्सपोर्ट कर देगा। ये मैं इस फोल्डर में इसको सेव कर देता हूँ। वीडियो हमारी सेव हो चुकी है। हम ओपन फोल्डर पर क्लिक करते हैं। न्यू वीडियो प्रोजेक्ट 17 वाली वीडियो, इसको मैं ओपन करता हूँ। तो ये आप देख सकते हैं कि हमारा सब्सक्राइब बटन साउंड के साथ लग चुका है। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़। प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माई वीडियोज़।